नमस्कार दोस्तों, जीके के फ्रेश ट्रिक में फिर से हम आप सभी के पास हाजिर हो चुके हैं। आज के जीके का फ्रेश ट्रिक क्या है, आइए इस विषय में हम यहाँ पर चर्चा करते हैं और जानते हैं और आपको समझाएंगे कि आज का जो जीके का ट्रिक में हम आप सभी के लिए किस बात को लेकर लाएं। आज का हमारा जो ट्रिक है, सिख धर्म कुछ कार्य एवं उसके संस्थापक के नाम को कैसे याद रखेंगे ट्रिक के माध्यम से, इसी के विषय में चर्चा करेंगे। धर्म है, कुछ कार्य है और उनके संस्थापक। तो यहाँ पर जो है लिखा हुआ है, यहाँ पर जो ट्रिक लिखा सीखना गुरु अंगद से लिखा हुआ। आई होता है जो कि एक गुरु है जिसका नाम है अंगद से। आके वालो हरगोविंद खाके बोलो, हरगोविंद खाके बोलो, गुरु गोविंद अब जाके करो आराम। अब गुरु गोविंद अब जाके करो आराम। कितने अच्छे दो लाइन लिखे हुए दोस्तों। इस लाइन को कोई भी अगर कितनों भी भोतर से भोतर स्टूडेंट यानी कि कुछ नहीं भी जानता है, फिर भी इन दो लाइनों को याद रख के उनका ट्रिक और उनका कार्य को बहुत ही स्थापना, उसका संस्थापक को बहुत ही आसानी से याद रख सकते हैं। आइए अब समझते हैं। सबसे पहले यह जो अ है, इस अ से क्या होता है समझते हैं। अ से होता है, इसका कार्य जो है अर्जुन देव। कौन कार्य किए थे? अर्जुन देव। ठीक है दोस्तों, अर्जुन देव कि संस्थापक कौन थे? अंगित। यहाँ पर नाम लिख देते हैं दिगंत। यह जो आ है, इससे आ निकल चुका है। क्लियर? ट्रिक में यही हमारा कहता था। उसके बाद नेक्स्ट जो है दूसरा जो है सिख। इस सिख से क्या निकला देखते हैं। सिख से होता है सिख धर्म। सिख धर्म। अब सिख धर्म से क्या होता है? नानक गुरु। क्या होगा दोस्तों? नानक गुरु। गुरु गोविंद सिंह जो है यानी कि नानक गुरु। नानक गुरु। यह जो है किससे? ना से निकल के आए। उसके बाद नेक्स्ट जो है गुरु। नेक्स्ट जो है दोस्तों, ये जो गुरु है, इस गुरु से समझिए कि गुरु से क्या होंगे? गुरु से क्या होंगे? गुरुमुखी। गुरुमुखी। बहुत ही अच्छे ट्रिक है दोस्तों, जरूर याद रखिए, बहुत काम आने वाले। गुरुमुखी से अंगद। जो अंगद यहाँ पर लिखा हुआ है वही अंगद यहाँ पर लिख दी। उसके बाद नेक्स्ट जो ट्रिक है दोस्तों, नेक्स्ट जो ट्रिक है आके यहाँ पर लिखे हैं। आके का मतलब क्या होता है आइए समझते। आके का अर्थ है अकाल तख्त। अकाल तख्त यानी कि हरगोविंद यहाँ लिखा हुआ है। इसका संस्थापक कौन थे? हरगोविंद जी थे। हरगोविंद। ठीक है दोस्तों, हरगोविंद जी थे। उसके बाद नेक्स्ट जो यहाँ पर खाके मतलब खा। यहाँ जो खा का अर्थ क्या होंगे आइए यहाँ पर समझते। यहाँ जो खा लिखा गया है यानी खा मतलब खालसा पंथ। खा मतलब क्या हो गया? खालसा पंथ। और इसके संस्थापक कौन है? इसके भी संस्थापक कौन है? गुरु गोविंद। यह जो हरगोविंद जी थे, अब यहाँ पर गुरु गोविंद। ठीक है, गुरु गोविंद जी थे। क्लियर है दोस्तों? उसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पर इस अ का अर्थ क्या समझते हैं? यहाँ पर समझते हैं। इस अ का मतलब होता है अमृतसर। क्या होंगे दोस्तों? अमृतसर। उसके बाद इसके जो संस्थापक है, इसके संस्थापक कौन है? यहाँ लिखा है आराम मतलब होता है रामदास। क्या होंगे दोस्तों? रामदास। तो ये थे कुछ सिख धर्म के कुछ कार्य एवं उनके संस्थापक के नाम, जो कि आप ट्रिक से बहुत ही आसानी से याद रख सकते हैं। आपको यह हमारा ट्रिक कैसे लगी? वीडियो को लाइक जरूर दे दोस्तों। हमारा मेहनत का फल सिर्फ आपके लाइक के बटन से टिका हुआ। जितना ज़्यादा से ज़्यादा लाइक देंगे, इससे भी अच्छे अच्छे ट्रिक आपके पास लाएंगे, और जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा आपके दोस्तों के पास चले जाएंगे। कमेंट लिख कर जरूर बताइएगा हमारा मेहनत कैसे लग रहे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल का आइकन को दबा के जुड़ जाए ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।